अस्सलाम वालेकुम। मैं दिल अहमद सिद्दीकी AU के चैनल में। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। ये अल्बिनो पर्सनाटा है। इसको पालने वाले लोग ज़्यादा से ज़्यादा डालें। ये आजकल शॉर्ट हैं और इसके रेट अच्छे हैं, तो जो लोग पालने वाले हैं बर्ड्स वो ये परिंदे डालें। ये तकरीबन 20-25 हज़ार रुपये का मिल जाता है पेयर। तो आजकल ये शॉर्ट हैं, इनके रेट अच्छे चल रहे हैं, बेहतरीन चल रहे हैं। ये डालें आप लोग। और जो है इनके 10 पेयर भी अगर आप लोग डाल लें तो ठीक ठाक अच्छी आमदनी हो सकती है। बाकी आपसे यह है कि नई वीडियो में मिलेंगे। लाइक करें इसको। वीडियो बहुत सारे लोग देख रहे हैं जिनके लिए ये मैं भेज रहा हूँ वीडियो, तो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मेरी वीडियो आपको मिल जाए।